हेलो एंड वेलकम टू आवर चैनल हेल्थ इज वेल्थ। व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे सिर्फ 1 कप से आप नज़ला, खांसी, रेशा सब खत्म कर सकते हैं। लेकिन मजीद वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ ही बने बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। रेशा और बलगम एक ऐसा मर्ज है जो इंसान की जिंदगी को तंग करके रख देता है। अक्सर लोगों के नज़ला, जुकाम और खांसी की बीमारी में बलगम की शिकायत बहुत होती है। ये सूरत हाल काफी तकलीफदेह होती है। बड़े बुजुर्गों का कहना है कि बलगम की वजह से दिमाग और नजर कमजोर होती है। इस नुस्खे की बदौलत आपकी बलगम, खांसी, नज़ला, जुकाम, आवाज का बैठ जाना और गले में बलगम का फंस जाना, इन अमराज से हमेशा के लिए जान छूट जाएगी। इसके लिए हमें 1 गिलास पानी और 1 चम्मच कलवंजी चाहिए। रेशे और बलगम को खत्म करने के इस कारआमद नुस्खे को बनाने का तरीका ये है कि आप एक छोटा सा बर्तन ले लें। अब आप इसमें 1 गिलास पानी डालें और 1 चम्मच कलवंजी शामिल करें। इन दोनों अज्जा को मिक्स करके आप इस बर्तन को दरमियानी आंच में 5 से 7 मिनट चूल्हे पर रखें और इसको पकाएं। 7 मिनट बाद आप इसका ढक्कन ढाँप दें और हल्की सी आंच पर तकरीबन 3 मिनट आप इसको मजीद पकाएं। 3 मिनट के बाद कलवंजी की चाय तैयार हो जाएगी। रेशे और बलगम से छुटकारा हासिल करने के लिए आपने कलवंजी की ये चाय 10 से 15 दिन रोजाना निहार मुंह पीनी है। कलवंजी की ये चाय मर्द और खवातीन, लड़कियां और लड़के सभी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको पीने से आपका रेशा और बलगम बिल्कुल खत्म हो जाएंगे। कम उम्र बच्चों को ये नुस्खा इस्तेमाल ना करवाएं, सिर्फ बड़े लोग ही इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपके नाक और मुंह से बहने वाला बलगम बिल्कुल खत्म हो जाएगा। अगर हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और वीडियो से मुतालिक अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में देना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।